अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल व्लॉग बाय बीके। सो गाइस, अगर आज का व्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा। उठ गए हो आप? मीहू उठ गए हो आप? उठ गए हो? इधर देखो। हेलो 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 हेलो। हंती बंती उठ जाओ, हंती बंती उठ जाओ। उठो उठो। उठो उठ जाओ, लाइटों भी चली गई है। उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ, जल्दी से उठ जाओ। शाबाश। इधर देखो, इधर देखो मीहू, मामा की तरफ तो देखो। चलो आओ बाइक चले, बाइक चले। इतना प्यारा मौसम हुआ हुआ, इतना प्यारा वेदर हुआ हुआ है। आओ चले बाइक जाके देखे, बारिश आने वाली है, बारिश। वाओ ऑसम वेदर मीहू, ऑसम वेदर। वाओ वाह मीहू, हेलो। ये ऑसम वेदर। वाओ बारिश आने वाली है, बारिश आने वाली है। शब बॉयज कहाँ जा रहे हो? मीहू वाओ मीहू बारिश। मीहू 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 क्या कर रहे हो आप? बारिश एंजॉय कर रहे हो, बारिश एंजॉय कर रहे हो मेरा बेबी। वाओ वाओ मीहू, क्या देख रहे हो आप? बारिश, बारिश देख रहे हो? बारिश। मीहू नहाना है आपने बारिश में? नहला दो इसको। नहला दो इसे बारिश में। क्या बारिश में नहाने के लिए आया था? हमारी बारिश ही चली गई हैं, हमारी तो बारिश ही चली गई। चलो अब तब में नैया कर लो जल्दी से, तब में शावर लो आप। बारिश में नहीं ले सकते आप, बारिश ही चली गई है हमारी तो। किधर जा रहे हो? नीचे। इसके पैम्पर और वो लाइनें वगैरह अंदर रूम में रख दो, सोफे से उठा के। मीहू गुड्डा, मीहू
अल्लाह हाफिज़ गाइस। ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। बाय बाय गाइस।